अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ अच्छे हो गए, सब खैर खैरियत से होंगे। तो भाई आज तो भाई बहुत ज़्यादा बैड सीन हो गया भाई यार आज तो अच्छा भाई है, मैं ना मैं और मेरा छोटा भाई ना से खेलने जा रहे ऊपर गाड़ियों से। तो जब हमने देखा उधर ऊपर चमगादड़ बैठा हुआ था, उधर उस साइड में बैठा हुआ था चमगादड़। तो भाई उस चमगादड़ तो भाई से बहुत ज़्यादा बुरा हाल है। जिस हमारे ना हमारे तोते को भी मार दिया उसे। और दूसरी इसके अलावा तो एक ये भी, ये एक बार ये अकेले अकेले रह गया उसे। ये देखो, ये कहता है। और वैसे वो भी दूसरी फ्री मैंने हमारे पैर को मारे। ये देखो, ये यहाँ पे है उसे, देख सकते हो। यहाँ पे ये बेचारी मर गई है सही भैया। वैसे आप लोगों को वैसे हमें बहुत बुरी हमें नजर लगी है यहाँ से। तो आप लोगों को जब भी आप चीज़ को देख रहे हो तो माशाल्लाह लाभ बोले हो सही, ठीक है। तो फिर मतलब आए ना से चमगादड़ से इधर आ गई थी मैं घर में। तो मैं भाई नीचे आ गया था आराम से, मैं सही है। तो मैं मुझे होगा छोड़ना चाहूँ उसे, वो ना छोड़ जाने में छोटा भाई। तो ऊपर से उसने उसने ऐसा अटैक किया उसने भाई, उसने तो फिर कोई हाल नहीं था। फिर मैं जितनी बात थी, फिर मैं जाकर मैंने उसको छोटे भाई को गया, फिर पकड़वाया। फिर मैंने जब आप वो बहुत ज़्यादा रोया चला था, वो उनसे बहुत ज़्यादा बैठ नहीं हुआ था हमारे साथ। तो ऐसा करके ये लोग भी थे हमारे साथ, ये तीनों भी थे इससे, ये तीनों भी सबसे ये तीनों भी डर गए थे। भाई साहब हमारे साथ बहुत बैड सीन हुआ है भाई। इन चमगादड़ों ने बड़ा जलील किया हमें। तो भाई वैसे ऐसा हो करके ना हमारा भी बहुत ज़्यादा बैड सीन हुआ था हमारे साथ। तो ये भी अब चला अकेला रह गया भैया। मैं क्या करूँगा इसका? मैं आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ इस तोते क्या करूँ मैं भी, कि किसी को मैं बेचाऊँ या फिर मैं इसको मैं अपने पास रखूँ उसको मैं। वैसे तो इसके पास अपने पास रख नहीं सकता क्योंकि ये तो अकेला है। तो ये अकेला रहेगा तो मर जाएगा उसे। तो फिर मैं ऐसा चाहता हूँ, मैं ना फिर अगले महीने में मैं ले आऊँगा, न्यू पैरेंट ले आऊँगा इसके लिए। फिर ये भी बेचारा फिर खुश हो जाए। खैर चलो फिर भाई उनसे अब ऐसे होता रहता है से यार, करे क्या से अब। बस आप लोग अल्लाह ताला से जो भी लोग हैं से हम अल्लाह ताला मेरे पास चाहे। लेकिन आज तो बहुत ज़्यादा बैड सीन होगा से। तो मुझे लगता है इस तोती के ऊपर ना काला जादू जादू बढ़ेगा से। तो इस तरह से उससे ना उसकी जान चली गई उसकी तोती की। या फिर मुझे लगता है चमकाने ने अटैक करने की कोशिश किया होगा उसे। लेकिन शुक्र ये है कि ज़्यादा अटैक नहीं हुआ, चमकादड़ ने किया उसके ऊपर, इन तोतों पर। तो शुक्र ये है कि ये ना जैसे यहाँ पर केज में थे ये लोग, तो इस वजह ये लोग बच गए थे ये लोग। वरना तो अगर केज से बाहर होते तो इनका तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल होता और चमगादड़ ने खा जाना था इनको फिर। तो मैंने तो फिर मैंने कहा बाजा पानी शानी देखे तो उनको मैं देखे चल गया था मैं। तो पता नहीं भी तो ये भी बेचारी भी इसके खिलाफ भी ऐसे ही बैठ ही हो सकता है। और वैसे भी गलती मेरी थी भाई, मैं इनको ऊपर छोड़ा था। मैं को मुझे इनको ऊपर नहीं छोड़ना चाहिए था, जहाँ पे आके छोड़ना भी चाहिए था ऊपर, फिर इनको दोबारा छोड़ के चले जाना चाहिए था मुझे। तो इसी तरह करके ना फिर ऐसे चमगादड़ से आया वैसे। और चमगादड़ था, बड़ा चमगादड़ था, छोटा चमगादड़ था, छोटे थे, मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं था चमगादड़। बहुत ज़्यादा गंदा सीन हुआ था हमारे साथ उसे यार। तो ये तोता भी परेशान होकर बैठा हुआ बेचारा। ये देखो, ये तोता भी बहुत डरा हुआ है बेचारा। अभी भी मुझे तो ये ऐसे इधर उधर देख रहे थे, उसको देख रहे तो अपने तोती को अपनी सास को देख रहे थे। तो वो बेचारा नहीं है, अब बेचारी नहीं रही है अब। तो अब जाके दफना के थे फिर आप लोगों से मैं करता हूँ। तो अभी जाके हम आपको सारे कहते मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे दफन करते हैं। तो अभी उसको ऐसे लेके जाते इसको अपने सारा उठा के इसको। वैसे तो आप हर किसी को पता ही होगा कि दफन कैसे करनी है। तो ये तो बस ये बेचारी नहीं रही है, अभी क्या कर सकते हैं भैया। मतलब ये अच्छी वाली तोती थी हमारी, उसकी साथ ऐसे कैसे याद आई। वैसे धूप भी बहुत है से तो चलो कोई बात नहीं, धूप भी इसके लिए कुर्बान है से। हालांकि ये हमारे साथ इतने दिन हमारे साथ रही थी हमारे साथ, अब पता नहीं इसका क्या बनाया थे। तो भी करते उसे दफन करते हैं हम लोग। तो भी रखते इसको ऐसे नीचे रखते इसको। तो भी इसको करते इसको दफन करते हैं इसको। पहले ये खोदते हैं मिट्टी, ये देखो भाई मिट्टी खोदना पड़ रहा है इसके लिए। जाहिर सी बात है से जो कोई मैयत से दफन हो जाए तो फिर ऐसे मिट्टी से खोदना ही पड़ता है पूरा। ये देखो भाई, भाई कल तक तो सही थी ये, कल तक हमारा खेल भी रही थी ये वैसे बहुत अच्छी वाली। तो पता नहीं उसने चमगादड़ में खास कुछ किया होगा उसका। मुझे वैसे चमगादड़ पर बहुत गुस्सा चढ़े, चमगादड़ को मैं दिल कर मार दूँ उसको मैं। लेकिन क्या क्या करूँ यार, उसका फिर इसके आगे फैमिली भी इसके अटैक करी हमें फिर। पर ये शुक्र हमारा हम दोनों की जान बच गई उससे। मूसा के भी जान, मेरे भाई की छोटे भाई की भी जान बच गई उसे। मुझे तो वैसे बहुत ज़्यादा फिक्र हो रही थी मुझे अपने छोटे भाई की भी।
मैं तो खुद डरा हुआ था। और सामने वो तो अटैक करने का आया था भाई, वो से यार इसे वो अटैक करने को आया था भाई उसे इस तरह से। तो अभी आपको अंदर जाकर सारा बात बताता हूँ। पहले इसको मैं ना कब्र खोदते थे इनका, और खुद अपनाते इस तोती को भी हमारे। वैसे ये तो बस किस्मत वाली भैया आपसे यार जबर, किस्मत वाली है यार से भाई, ये किस्मत वाली है। ये ऐसे उसमें जुम्मेवारी पहुँच रही है, बस क्या कर सकते हैं भैया। तो भाई ये जा रही है भाई, मिट्टी के अंदर जा रही है भैया। आप लोग भी ऐसी मिट्टी में दफन होना है। जब जानवर में दफन होते हैं, फिर इंसान भी इसमें दफन होते हैं। सांप वगैरह भी होते भैया यार, सिर्फ डर होते थे। ये सांप वगैरह रात को होते थे। ये को पूरी सुनसान जगह ये बोला। तो ये सुनसान जगह में मुझे ना दफन करना पड़ा अपने पैरेट को। तो भाई फाइनली भाई दफन हो चुका है ये पैरेट अपना। तो मुझे तो इस तरह कोई उम्मीद नहीं थी उसे कि ऐसे हमारे साथ होना से। ये भाई पत्थर लगा देते हैं अंदर ताकि उन लोगों को पता लगे क्या से भाई हो चुका है दफन। ये देखो आप लोग नज़र भी आ रहा होगा उसे। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई उससे यार, चलो कोई बात नहीं। से आपको मैं सारे अंदर जाकर डिटेल में बताता हूँ सारा मैं कि क्या क्या सीन हुआ था हमारे साथ। तो भाई सीन ऐसा हुआ था हमारे साथ कि ना उसे चमका में बैठा हुआ था उसे यहाँ से। हमें पता नहीं था, हमें अंदाज़ा नहीं था। हम लोग ज़्यादा खेल रहे थे, हम लोग गाड़ी खेलने थे। तो मेरे छोटे भाई पास मैं पता ना इनको पानी डालूँ, मैं इनको भूख की शुरू रहती है मेरे बुजुर्ग। तो भाई इस तरह सीन को मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि उनके साथ ऐसे होना था उसे। अब हमने आइंदा अपने प्लान आ गया, हमने इनको ऊपर ही रखना इनको। अभी नीचे ही रह गया हमारे पास ये, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी कोई भी हो, बस ये नीचे ही रह गया, सामने सामने रह गया अब। क्योंकि भाई मुझे ना उससे फिक्र होती है इनकी। तो अभी किधर घर चला है, अभी इसका क्या कर सकते हैं उससे यार से। और शुक्र भी ये बनाना भाई, मैं दूसरा भी लेकर था, नया वाले लेकर था अपने लिए। तो इस वजह ये बचा हुआ था अभी, वरना तो सारे हमारे तोते खत्म हो जाते बेचारे, तो रोड के खत्म हो जाते। तो आप क्या करें भैया, वो भी अकेला रहेगा बेचारा, वो उसका भी क्या कसूर है। वो तो भाई बेचारा जानवर है, उसका क्या कसूर हो सकता है। तो भाई इस तरह का बस सीन हुआ था, बस क्या कर सकते हैं बस। तो उम्मीद है तो भाई आपको वीडियो पसंद आएगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। और पहले तुम्हारे मन भूलिए, मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।